বিরতির পর স্বাগত আজ বুদ্ধ জয়ন্তী যা বুদ্ধ পূর্ণিমা নামেও পরিচিত আজকের এই বুদ্ধ জয়ন্তীকে কেন্দ্র করে দেখা গেছে আগরতলা বুদ্ধ মন্দির বেনুবন বিহারে চলছে বিশেষ পূজা এবং প্রার্থনা প্রত্যেক বছরে বুদ্ধ পূর্ণিমার দিন ভক্ত সমাগম দেখা যায় এই বছরও কিন্তু সকাল থেকে দেখা গেছে বুদ্ধকে অভিষেক থেকে শুরু করে বিভিন্ন বিশেষ অর্চনা করেছেন প্রত্যেকই দর্শনার্থীরা এবং বিশাল মেলারও আয়োজন হয়ে থাকে বুদ্ধ পূর্ণিমাকে কেন্দ্র করে এই বছরও কিন্তু বুদ্ধ জয়ন্তী অনুষ্ঠানে দেখা গেছে আগরতলা বৌদ্ধ মন্দিরে সকাল থেকেই প্রচুর সংখ্যক ভক্ত সমাগম। সে বিষয়ে কি বলছেন সংশ্লিষ্টরা শুনাবো। আজ 2500 77 88 2568 বুদ্ধ পূর্ণিমা সেলিব্রেশন আমরা এখানে মনিপুর বৌদ্ধ বিহার আগরতলায় मना रहे हैं। आज का दिन महत्वपूर्ण है भगवान बुद्ध के जन्मदिन भगवान बुद्ध के जो बुद्धि प्राप्त हुआ वो दिन और भगवान बुद्ध के महापरिनिर्वाण हुआ वो दिन जन्म बुद्धि प्राप्त और निनिर्वाण तीन दिन को महत्व देकर हम लोग बुद्ध पूर्णिमा सेलिब्रेशन मनाते हैं हर विश्व में आज बुद्ध पूर्णिमा दिन इसलिए सभी को हैप्पी बुद्ध पूर्णिमा तो बुद्ध पूर्णिमा के अवसर पर हमारा देवतीस लोग जो दायक दाय का उपास उपास लोग बिहार में आके पूजा करते हैं प्रयार करते हैं सारे विश्व में लोगों को सुख शांति मंगल के लिए और हमारा आज यहाँ पे अभी संघ संगत भी उपस्थित है बड़ा बड़ा बांधव भी आए हैं तो हम लोग विश्व शांति के लिए प्रार्थना करेंगे हमारा सभी को सुख शांति मंगल के लिए क्योंकि आजकल दुनिया में शांति की जरूरी है शांति भगवान बुद्ध का धर्म शांति का प्रतीक है इसलिए भगवान बुद्ध का धर्म का हम लोग शन में शांति के लिए फैलाएंगे और हमारे आज शाम को महामान्य राज्यपाल जी भी आ रहा है और त्रिपुरा यूनिवर्सिटी का वाइस चांसलर भी आ रहा है और जो बड़ा गुरु जी लोग भी आएगा इसलिए आज यहाँ पर भगवान बुद्ध का जन्मदिन बहुत मनाया बुद्ध पूर्णिमा इसलिए बुद्ध पूर्णिमा अवसर पर सभी को शुभकामनाएं सर आप सुनल राज्यपाल अशन एवं बुद्ध पूर्णिमा उत्सव के केंद्र को उत्तोला ইউনিভার্সিটিরও প্রচুর শিক্ষকরা আজ উপস্থিত হবেন বেনুবনে বিহারে এমনটাই কিন্তু তুলে ধরেছেন তিনি অর্থাৎ আজ বুদ্ধ পূর্ণিমাকে কেন্দ্র করে বেনুবনে বিহারে চলছে বিশেষ পূজা এবং প্রার্থনা নিয়ে নিয়েছি ছোট্ট একটি বিজ্ঞাপন বিরতি সঙ্গে থাকুন